Very good morning, students. Welcome to your English class. And today's class, we are going to read lesson number 28, Raghu the Dreamer. This is the last chapter of your book. So, you know the meaning of dreamer. Dreamer kya hota hai? Dreams kya hote hain? Dreams hote hain sapne dekhna. Aapko kabhi kabhi aap bhi raat mein sapne dekhte hain na? Bahut sare sapne. So, this lesson is about the Raghu. And who was a dreamer, जो एक dreamer था. So, before reading the lesson, let's have a look to the new words. First one is floor. Floor, your mama makes chapati from floor. Yes, atta. Gems, what is the meaning of gem? You know very well. Gems, hire, ratn, or we can say precious stones. Next is crash. Crash means किसी चीज का जोर से टूट जाना, टकरा जाना. Okay, like famine. Next is famine. Famine means, in Hindi we can say akal. Jahan pe bahut time se na food ki shortage ho aur wahan pe deaths ho rahi ho famine ki wajah se, akal ki wajah se. Next is trouble. Trouble means musibat. Smashed. Smashed. Smashed means ki like zor se sound aaye aur kuch koi cheez चूर चूर हो जाए. आई थिंक जैसे टुकड़ों में, पीसेस में वो डिवाइड हो जाए. लाइक कोई ग्लास है आपके घर कांच का, तो वो क्या हुआ, अचानक से नीचे गिरा. और क्या हुआ, जोर की आवाज आई और उसका क्या हो गया, वो टूट के इतने सारे पीसेस बिखर गए. उसे हम बोलेंगे स्मैश्ड. सो लेट स्टार्ट, हैव अ लुक. दिस इज द रघु. रघु इज अ ड्रीमर. वो सपने देखता था. सो लेट स्टार्ट. There was a poor man called Raghu. You know the meaning of poor? He is a poor man, not a rich man. He is a poor man. So poor was he that some days he did not even have food to eat. वो इतना poor था कि कुछ दिनों तक तो उसे without food रहना पड़ता था. Food भी नहीं होता था उसके पास खाने के लिए. One day he got a pot of wheat flour. He was very happy. He hung the pot near his bed and lay down. There was a poor man called Raghu. So poor was he that some days he did not have food to eat. Raghu was a poor man and he was so poor, itna poor tha, itna gareeb tha, that some days he did not even have food to eat. Uske paas khana bhi nahi hota tha khane ke liye. And one day he got a pot of wheat flour. एक दिन उसे पोट मिला वीट फ्लोर का, किसी ने दिया होगा उसे. ही वॉज वेरी हैप्पी, बहुत हैप्पी था. एंड ही हंग द पोट नियर हिज बेड एंड ले डाउन. और उसने क्या किया, व्हाट ही डिड, उसने पोट को अपने बेड के नियर हंग कर दिया, जैसे आप पिक्चर में देख रहे हो. और एंड ही ले डाउन नियर द पोट नियर हिज बेड. ओके, एंड व्हाट ही वॉज थिंकिंग, ही वॉज, वो क्या सोच रहा था, ही वॉज, ही थॉट दैट आई वॉज, I wish I was rich. वो क्या सोच रहा था कि काश मैं रिच होता, अमीर होता. I wish I was rich, thought Raghu. Then I would not have to beg. अगर मैं रिच होता तो मुझे बैगिंग नहीं करनी पड़ती लोगों से. बैग क्या होता है, बैग, what is the meaning of bag? Bag means भीख मांगना. जो ये फ्लोर था उसे बैगिंग के दौरान ही मिला था. So, come to the next page. So, he should not beg from door to door and he began to dream. Aur wo dream lene laga, sapna lene laga. Again, he started dreaming. Shall I eat this wheat flour? He thought. Wo sochta hai, kya mujhe is wheat flour ko kha lena chahiye? Suppose there is a famine. Wo soch raha hai ki kaash famine aa jaye. Famine means, maine aapko bataya, akal. जब फूड की बहुत ज्यादा शॉर्टेज हो जाती है. देन आई विल सेल दिस वीट फ्लोर फॉर अ लॉट ऑफ मनी. देन आई विल बाय अ काउ.
The cow will give calves and milk. I will sell the milk and buy a sweet shop. I will sell good barfi, rasgullas and gulab jamuns. Children will come running to buy my sweets. I will get richer and richer. Here again Raghu is dreaming. वो dream ले रहा है, क्या ले रहा है? वो सोचता है suppose there is a famine, एक famine पड़ जाए, अकाल आ जाए, जब food की shortage हो जाएगी, then मैं बहुत सारी money में अपने wheat flour को sell कर दूंगा. Then I will, और जब मुझे बहुत सारी loads of money मिल जाएगी, then I will buy a cow. मैं cow को purchase कर लूंगा, खरीद लूंगा. And cow will give calves and milk. और cow से क्या मिलेगा? उसे calves मिलेंगे. Cow के जो बच्चे होते हैं, बछड़े, उनको calves बोलते हैं, और वो milk देगी. Then I will sell the milk. और फिर मैं milk sell करूंगा, और उससे जो money collect होगी, फिर मैं एक sweet shop खरीद लूंगा. And then after, जब वो एक sweet shop खरीद लेगा, then he will sell good barfi, rasgullas, gulab jamuns. And with all the money, I will buy gems. I will go to the king. He will say, I have never seen such beautiful gems. He will give me loads and loads of money. Then, वो क्या dream कर रहा है कि उस सारी money जो उसको shop से मिलेगी, then वो उन money से वो gems को buy कर लेगा, gems खरीद लेगा. Then he will go to the king. King के पास जाएगा, and the king will say, that I have never seen such beautiful gems. मैंने आज तक ऐसे gems नहीं देखे. And he will, और उनके return में उसे बहुत सारी loads of money उसे देगा वो. I will buy a big house with a swimming pool and fruit trees. Again वो dream ले रहा है कि मैं, जब वो king मुझे बहुत सारी money देंगे, and then I will buy a big house, जिसके house के साथ एक swimming pool भी होगा और fruit के trees भी होंगे. White swans will be swimming about in the pool. और उस जो swimming pool होगा घर के पास, उसमें white color के swans जो हैं वो swim कर रहे होंगे. Then one day the king will come to me and ask me to marry the princess. और again वो सोच रहा है कि एक दिन फिर क्या होगा, king आएंगे and he will ask me, वो मुझसे पूछेंगे क्या तुम princess से marry करोगे, शादी करोगे. And I shall say yes. और मैं कहूंगा यस, हाँ मैं रेडी हूँ. सून विल वी विल हैव अ सन. और जल्दी ही आफ्टर मैरिज हमारे पास एक सन होगा, बेटा होगा मेरा. कम टू द नेक्स्ट पेज, पेज वन. आई विल लव हिम बट व्हेन ही इज नोटी आई विल बीट हिम. व्हेन द किंग विल कम एंड आस्क रघु दैट ही विल मैरी प्रिंसेस और नोट, देन रघु विल से, रघु बोलेगा यस, और जल्दी ही उनके पास सन होगा, एक बेटा होगा. देन रघु इज ड्रीमिंग दैट आई विल लव हिम बट व्हेन ही इज नोटी आई विल बीट हिम, कि मैं उसे बहुत प्यार करूंगा, बट वो नोटी होगा तो मैं उसे उसकी पिटाई भी करूंगा. यू कैन लुक एट द पिक्चर. ये सब उसके ड्रीम की बातें हैं जो वो सोच रहा है. ठीक है, जब उसकी प्रिंसेस से मैरिज हो गई, आफ्टर दैट दे हैव अ सन, उनके पास सन होगा, अगर वो कुछ शरारत करेगा तो रघु उसकी पिटाई भी करेंगे. If he troubles me too much, I will take a stick and beat him hard. और वो ज़्यादा problem create करेगा, तो मैं एक stick लूँगा और उसकी बड़े जोर से पिटाई करूँगा. Thinking he was beating his son, Raghu moved his hand in the air. और जब वो ऐसा सोच रहा था कि मैं अपने बच्चे को ऐसे पिटाई करूँगा stick से, stick उठा के, आप भी ऐसे से ऐसे करते हैं ना पिटाई stick उठा के, तो रघु क्या हुआ, तो रघु मूव्ड हिज हैंड, रघु ने अपना हैंड जो है एयर में अप किया. ठीक है, एंड द क्रैश, तभी क्रैश की साउंड आई. द पॉट ऑफ वीट फ्लोर फेल डाउन एंड वो स्मैश्ड इनटू 100 pieces. यू कैन लुक हियर, रघु जब यहाँ पे सो रहा था तो उसने क्या किया, स्टिक उठाने के लिए जैसे हम हैंड को ऊपर करते हैं, उसने अपना हैंड एयर में किया और वो हैंड जो है पोट के लगा जाके, एंड द पोट फेल डाउन एंड स्मैश्ड इनटू 100 pieces. उसके नीचे गिर के 100 pieces हो गए. द नॉइज वोक अप रघु, और उस शोर ने, वो जो धड़ाम से आवाज हुई थी, उसको रघु को जगा दिया. द नॉइज वोक अप रघु, ही लुक्ड अराउंड बट देर वॉज नो बिग हाउस, नो पूल, नो प्रिंसेस, नो सन
एंड नो पोट ऑफ व्हीट फ्लोर इवन ही वॉज एंड उसने क्या देखा, देर वॉज नथिंग, कुछ भी नहीं था, ना तो बिग हाउस था, एंड नो पूल इज देयर, नो प्रिंसेस इज देयर, नो सन इज देयर, इवन ही डोंट हैव, ही डिडंट हैव द पोट ऑफ व्हीट फ्लोर, वो भी टूट चुका था. तो रघु क्या कर रहा था इस पूरे लेसन में, ही वॉज ड्रीमिंग, वो ड्रीम ले रहा था. ड्रीम्स में वो कहाँ से कहाँ पहुंच गया, एक व्हीट फ्लोर मिला था उसे, ही वॉज अ पुअर पर्सन, और उस व्हीट फ्लोर को लेकर उसने इतनी सारी ड्रीमिंग कर ली कि मेरे साथ ये होगा, ऐसा होगा तो मैं ऐसा करूंगा, ऐसा होगा तो ऐसा करूंगा, बट इन द एंड ही इवन दिस पॉट स्मैश्ड इन टू 100 pieces. उसके पास वो पॉट व्हीट फ्लोर भी नहीं था, वो भी खत्म हो चुका था, टूट चुका था, जिसको खाकर, इवन वो जिसको खाकर अपनी भूख तो मिटा सकता था, अब उसके पास कुछ भी नहीं था. सो यू हैव टू रीड दिस चैप्टर केयरफुली. थैंक यू ऑल ऑफ यू. गुड बाय.